मेरा गला ख़राब था तो मुझे थोड़ी खांसी भी थी, तो मैंने सोचा हल्दी वाला दूध लिया जाए, दवाइयाँ कब तक खाएँगे। तो मैंने 2 गिलास दूध लिया और उसमें थोड़ी-सी हल्दी डाली, 4 चम्मच चीनी डाली और थोड़ा-सा अदरक पीस के डाल दिया। फिर मैंने इसको अच्छी तरह उबाल दिलवा लिया और बॉयल दिलवाने के बाद मैंने इसके लो फ्लेम पे 5 मिनट अच्छी तरह पका लिया। अच्छी तरह पकने के बाद मैंने इस दूध को हल्का-सा ठंडा करने के बाद इसे पिया, तो उससे मेरे गले में बहुत फ़र्क पड़ा और मेरी खाँसी में भी काफ़ी आराम है। आप भी ये रेमेडी अपना के देखिए, बहुत अच्छी है और बेनिफिट भी है, और देसी नुस्खे जो होते हैं ना, हमारी सेहत के लिए बहुत सही रहते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करना। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना।